Yeah, Sajan. Yeah, I have started the streaming, but the slide—it's not taking the slide. Any desk with you? Okay, just wait. Yeah, hello. Okay, fine, thank you. Okay, so good evening, everyone. Am I audible? Good evening, Priyanka. Good evening, Gaurav. Am I audible to you? Okay, fine. So let's wait others till others join. We will be starting the class. Let's see. So how many of you have? So Gaurav is there. Priyanka is there waiting for others. Good evening, Pallavi. How are you? So she is in habit of wishing me good morning. That's why she is saying good evening morning, right, Pallavi? Just waiting for 2 minutes more and we will be starting the session. Okay. Okay, Dharam is here. Good evening, Dharam. Good evening, Khushbu. How are you? Okay, shall we start? Still it's there is 2 3 minutes to 6 p.m. Good evening, Tanya. Good evening, Lucky. How are you?
Okay, fine. So let's start with the class. My name is Lakshmi Kushwaha. I'm NET qualified in Industrial Relations and Labor Welfare. So welcome everyone to Unacademy, and this is my first YouTube session. Welcome each one of you, those who have joined me. So today we are going to start this sessions. The YouTube sessions would be basically concentrating on those topics that are really very important from exam point of view, those topics which are current, and also those topics which you cannot miss, and definitely they will help you out in the exam. So anybody who is preparing for NET JRF 2020 and subject code 55 can definitely use the sessions as an useful for clearing their exam for NET. Okay, so you can follow me on Unacademy link if you haven't. If you are new in this session, you can follow me on Unacademy link. You can rate, review, give your feedback. You can share this link with others also so that they also can get benefited. Okay. Isha, good evening. How are you? So Isha has joined. Anya, good evening. Divakar has joined. Desh, okay, fine. Fine, so as you know, I'm teaching live on Plus platform of Unacademy as well. So I teach code 55, that is Industrial Relations and Labor Welfare. So Unacademy offers you the platform where you can get the subscription and get the benefit of Plus courses. So if you're looking forward for subscription, you can use my code Lakshmi12 to get benefited. And I would suggest you to go for the Plus courses as well. Okay, so these are my courses which are right now going on Unacademy. So Labor Market, this is again a Plus course. Revision course on Industrial Dispute Act, which we have started today. Only, and this is the capsule course on HRM which we have completed. Other than this, I too have many detailed courses which have been already covered related to the labor legislation. So if you believe that you want to learn the legislation in totally new way and explore the legislation in totally new way, you can follow me on Unacademy. These sessions, the courses that I'm providing you are totally in the easiest way. They are going to complete your syllabus. So this is all about me and my courses. Upcoming course is August, May. We are starting from 1st August. I will be coming up with the complete course. ठीक है, जो December 2020 के लिए prepare कर रहे हैं, they can follow this plus course. It is a plus course which will be completing your syllabus. It would last for 3 months. ठीक है, so 3 महीने में आपका पूरा syllabus complete होगा, every topic. And yes, we will be having the quizzes also, MCQs also. Hence, you can always come up and join me on the platform. You can take the subscription as well. Ayush, okay, Anya, Anya is saying you are late. To whom? Okay, Ayush. Attendance nahi liya, so attendance. Pooja is there, Ayushi is there, Anya is there, Sumant is there, Yogita, okay. Okay, Pushpa is there. Fine, and who else? Who else have joined? So I'm not able to see the comments in my screen, so I have to see it in the mobile, right? Okay, fine. Shall we start with the class? So I would be seeing your comments in middle, okay. So Madhuma, good evening. And Riddhi, good evening. How are you? Okay, so excited. I'm very excited for my first YouTube session. Nupur, good evening. Okay, let's start. Fine, so this was all about me and social security. See, social security is the part of your syllabus and very important even for those who are preparing for EPFO exam. Right, now the social security has become an important part, or you can say an important part for every exam. Since today's time legislation, when there are number of legislations which are concentrating on different components of welfare, working conditions, health, security, the social security also becomes very important. Okay, so it's very important if you are preparing for any kind of exam, if you are the student of HR, if you are studying the legislation, it is very important to understand the concept of social security, right? Fine. You know, everybody of us, even each one of us is aware ki social security kya hota hai.
वी नो कि हमारे ओल्ड एज में वी गेट द बेनिफिट्स. सोशल सिक्योरिटी आर बेसिकली डिफाइंड जो हमें हमारी ओल्ड एज में प्रोवाइड की जाती है बाय आइदर बाय हमारे एम्प्लॉयर से और बाय थ्रू गवर्नमेंट, राइट? इट इज फॉर आर बेटरमेंट. ठीक है. सो सोशल सिक्योरिटी इज द प्रोटेक्शन दैट अ सोसाइटी प्रोवाइड्स टू द इंडिविजुअल्स एंड हाउस होल्ड टू एंश्योर एक्सेस टू हेल्थ केयर एंड गारंटी इनकम सिक्योरिटी. So it is given to the individual. So now in this, the government also plays a very important role. Not only the employer, but government का भी बहुत बड़ा role होता है health care facilities provide करने में. और income at the old age, जब वो अपनी retirement age पे आ गए हैं या किसी भी reason की वजह से उनके पास job नहीं है, वो sick हैं, because of कोई भी एक्सीडेंट की वजह से दे हैव फेस्ड एनी काइंड ऑफ डिसेबलमेंट, ऐसे टाइम पे उन्हें एक सिक्योरिटी देना, दैट इज द पर्पस ऑफ द टर्म सोशल सिक्योरिटी. ओके. सो सोशल सिक्योरिटी पर्टिकुलरली इन द केसेस ऑफ ओल्ड एज, अनएम्प्लॉयमेंट, सिकनेस, इनवैलिडिटी, वर्क इंजुरी, मैटर्निटी, एंड यस मैटर्निटी बेनिफिट इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ सोशल सिक्योरिटी. यू आर गिविंग अ सिक्योरिटी टू द वुमेन हु हैज बीन ऑन मैटर्निटी लीव. सो इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट एज एन एम्प्लॉयर, अगर आपके पास में कोई फीमेल एम्प्लॉय है, आप उसे सिक्योरिटी प्रोवाइड करो वेन शी इज एट द टाइम ऑफ मैटर्निटी. ओके हनी, गुड इवनिंग. आई एम नॉट एबल टू सी द कमेंट्स. सो हनी, रिधि, ओके, एंड चेतना, गुड इवनिंग. थैंक यू चेतना, थैंक यू सो मच. ओके, दिवाकर, ईशा, सो दिस इज ईशा. ईशा, गुड इवनिंग, हाउ आर यू? फाइन. सो द सोशल सिक्योरिटी प्रोटेक्शन इज क्लियरली डिफाइंड इन ILO कन्वेंशंस एंड UN इंस्ट्रूमेंट्स एज द बेसिक ह्यूमन राइट्स. सो हमारा जो इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड्स है, वी ऑल नो इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड्स किस पे वर्क करता है. It is working on decent work environment, right? The agenda for the ILO is decent work environment, and basically the decent work environment is nothing but is to provide the security and welfare measures to the employees. The system of contribution based health, pension and unemployment protection along with the tax benefits, social benefits, social security have become universal in challenging world. As the globalization or industries बढ़ रही हैं, globalization बढ़ रहा है, it has become important कि आप उनको social security भी दो. अगर आपका country, आपकी country से कोई छोड़ के दूसरी country में जा रहा है, तो it's your responsibility that you should take care of his family as well. But still in the world, there is about half the world population that lacks any type of social security protection. Okay, so this is just the introduction. Now let's move to the ILO standards on social security. Very important from exam point of view. There can be a question कि कौन सा कन्वेंशन है ILO को, ILO का, जो हमें सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड बताता है. सो इट इज सोशल सिक्योरिटी मिनिमम स्टैंडर्ड्स कन्वेंशन 1952 नंबर 102. सो यू नीड टू रिमेंबर इवन द कन्वेंशन नंबर एंड द ईयर व्हेन इट वाज फॉर्म्ड फॉर ILO. सो सोशल सिक्योरिटी मिनिमम स्टैंडर्ड्स, इट प्रोवाइड्स द मिनिमम स्टैंडर्ड्स दैट यू नीड टू मेंटेन इन ऑर्डर to have the social security. So it is a flagship of all ILO social security conventions, and it is the only international instrument based on basic social security principles that establishes worldwide agreed minimum standards for all 9 branches of social security. We all are aware, I have already taught you in my plus class mein ke, aur bhi special class mein on an academy, ke ILO conventions or recommendations deti hai, right? कन्वेंशंस और रिकमेंडेंस के बेसिस क्या होते हैं, दे आर दी स्टैंडर्ड्स दैट दी स्टेट कंट्री शुड फॉलो. उसी पे बेसिस्ड है, बेस है ये सोशल सिक्योरिटी के कन्वेंशंस भी, जो हमें एक मिनिमम स्टैंडर्ड्स बताते हैं, गाइडलाइंस बताते हैं जो हमें मिनिमम फॉलो करने चाहिए ऑल टाइप्स ऑफ ब्रांचेस इन सोशल सिक्योरिटी. अब ये ब्रांचेस कौन से हैं, मेडिकल केयर, सिकनेस बेनिफिट, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट, ओल्ड एज बेनिफिट, employment injury, family benefit, maternity benefit, invalidity and supervisor benefit.
So everywhere there are these standards which are given by ILO that you need to follow if you are having any kind of legislation regarding the social security. Clear, everyone, up to here? I believe I am not something explaining you which is going out of your mind, right? Invalidity benefit is something. So invalidity benefit का मतलब होता है those which do not have the validity, ठीक है? Invalidity benefit यानी those benefits will which go even after certain age period, जब तक उनकी life है तब तक वो benefits उनको मिलते रहेंगे. So this is related to the insurance, ठीक है? उनके life के बाद में कई insurance scheme ऐसे हैं जैसे आप अगर आपकी death भी हो गई है still they remain and the benefit is given to your dependent, ठीक है? This is the meaning of the invalidity benefit. Clear, Anya? Madhuma is asking me something. वो कब हुआ? You are asking me class कब हुए? Okay, let's move to next slide. Now, okay, types of social security. So the different types of social security we know. There are retirement saving, the savings, the social security जो हमें retirement पे मिलती है, disability benefits. Benefits that we get on disability, किसी का काम करते वक्त organization में factory में काम करते वक्त कोई accident हो गया और कोई भी disable हो गए, पैर टूट गया, हाथ टूट गया, any kind of disability, so social security में आपका disability benefit भी आता है, ठीक है? Then comes your dependent benefit, survivors benefit. आपके बाद में आपको अगर कुछ हो जाता है, आपकी डेथ हो जाती है, तो आपके बाद आपके ऊपर जो डिपेंडेंट हैं उनको बेनिफिट प्रोवाइड करना, योर सर्वाइवर्स, जो भी सर्वाइवर्स हैं उनको बेनिफिट, योर पेरेंट्स, राइट? देन कम्स योर सप्लीमेंट बेनिफिट्स. नाउ दिस सप्लीमेंट बेनिफिट्स का मतलब क्या है? दोज बेनिफिट्स विच आर गिवन टू यू इन केसेस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. Because of any reason, if you are unemployed, we know there are number of securities, number of schemes which is being carried out by Government of India unemployment ke case mein dene ke liye, right? So broadly agar hume dekhna hai ki social security kis mein divide hota hai, so retirement saving mein ya fir retirement benefit mein. Tell me, retirement benefit mein hamare kaun se legislation aate hain? Any one of you who can answer me the question, which benefits or which legislation are covering the retirement benefits, which are the legislations? You have studied it already, we have covered it. So you can type in the comments which are the legislations. Okay, Anya is typing PF, EPF, gratuity, correct. Kyun? Because this EPF, Employee Provident Fund, gratuity, these are the something which are paid to you after your retirement or after you have left your job, you attain certain age, uske baad mein hi ye benefits aapko milte hain, right, Khushi? Then what are the legislation that are covered in disability benefit? Disability benefit mein kaun se legislations aate hain? Leena Bona, ma'am, sorry to interrupt. Can we get the PDF of this class because it is difficult to write when you deliver the lecture? Leena, for the for the YouTube classes, we don't have the PDF available. You want it? You can get from my Unacademy. Like Unacademy से आप download कर सकते हो. I have already explained this class in Unacademy के special class में भी and plus में भी. So I want you to follow me on Unacademy so that you can get the PDF, right? Leena, so Leena, are you new? Like I'm seeing you for the first time. This is my first time only, first class only, but yes, I'm seeing you in here first time. ESIC also, yes. Employee compensation hai, disability benefit mein aata hai. Kyun employee compensation disability benefit mein aata hai? Employee compensation legislation aisa legislation hai जो अगर कोई एम्प्लॉय डिसेबल हो गया किसी एक्सीडेंट की वजह से, उसकी हियरिंग पावर चली गई, चलने फिरने की पावर चली गई, ही इज डिसेबल फॉर लाइफ, सो कंपनसेशन उसे प्रोवाइड करते हैं. उसके बाद में यू आर सेइंग के
कंपनसेशन के अलावा ईएसआई भी आता है, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम, करेक्ट। डिपेंडेंट बेनिफिट और सर्वाइवर बेनिफिट में क्या क्या आएगा, यू टेल मी। अनिकेत गुड इवनिंग, हाउ यू। रुद्र नारायण गुड इवनिंग। रिधि ओके, डिसेबल, यू टेल मी डिपेंडेंट बेनिफिट और सर्वाइवर बेनिफिट में क्या क्या आएगा। वॉट आर द लेजिस्लेशंस विच टॉक अबाउट डिपेंडेंट, डिपेंडेंट्स को जिसमें बेनिफिट मिलता है, कौन से ऐसे लेजिस्लेशन है। आई एम आस्क्ड, ओके, सो देयर आर द लेजिस्लेशंस विच आर अंडर डिपेंडेंस। तो हमारे जो कंपनसेशन है, एम्प्लॉय कंपनसेशन, ये भी हमारा इसमें आता है डिपेंडेंस। अगर एम्प्लॉय को कुछ हो जाता है तो एम्प्लॉय को उसके डिपेंडेंस को अमाउंट मिलता है, ग्रेच्युटी भी मिलती है, राइट, पीएफ भी मिलता है, क्लियर। देन कम्स योर सप्लीमेंट, सप्लीमेंट में कौन कौन से आते हैं, मैटरनिटी बेनिफिट, मैटरनिटी बेनिफिट इज द पार्ट ऑफ द सप्लीमेंट, योर सप्लीमेंट सिक्योरिटी, सोशल सिक्योरिटी। ओके, सो दिस आर बेसिक टाइप्स ऑफ द सोशल सिक्योरिटी दैट इज बीइंग कैरिड आउट। नाउ बेसिक ब्रॉड, जिससे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, टाइप्स ऑफ सोशल सिक्योरिटी ब्रॉडर सेंस में, इफ वी हैव टू सी के टाइप्स ऑफ सोशल, आर यू एबल टू सी द स्लाइड्स कंप्लीटली, आर यू एबल टू सी द मटेरियल रिटन ऑन द स्लाइड। नो, अच्छा, सो यू आर नॉट एबल टू सी द स्लाइड्स। ओके, सो फाइन, आई विल बी ट्राइंग टू एक्सप्लेन इट। सेकेंड इज नॉट विजिबल कंप्लीटली, ओके फाइन, सो लेट मी डू इट वन थिंग, आई वुड रीड इट आउट, ठीक है, आई वुड रीड इट आउट, 1/4 of it is hidden, okay. Yeah, it's okay, fine. So for time being I would read it out, from next class I would adjust this. ठीक है, जो हमारी social security है that is divided into two types, social assistance और social insurance. ठीक है, social assistance क्या होता है, सेकेंड इज इनविजिबल, नो वन इज एबल टू सी इट। अच्छा, ओके, लेट मी देन करेक्ट इट। Okay, so now is it fine? It's okay. Okay, fine. So now is it fine? Okay, fine. So see, there are two basic types of social security, social assistance and social insurance. ठीक है, सोशल असिस्टेंस का मतलब क्या है, ऐसी सिक्योरिटी की स्कीम्स, दो स्कीम्स इन विच गवर्नमेंट प्रोवाइड द बेनिफिट। ठीक है, दोज बेनिफिट्स इन गवर्नमेंट प्रोवाइड द बेनिफिट्स टू द एम्प्लॉय और द बेनिफिशियर विदाउट एनी कॉन्ट्रीब्यूशन फ्रॉम द एम्प्लॉय साइड। ठीक है, इट इज नॉट एट ऑल फ्रॉम द एम्प्लॉय साइड से कोई भी कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं होता है, ऐसे बेनिफिट्स को हम लोग कहते हैं सोशल असिस्टेंस, इट इज गिविंग यू कंप्लीट असिस्टेंस, सोशल असिस्टेंस। ठीक है, क्या कौन से लेजिस्लेशन है जिसमें कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं करना पड़ता है, मैटरनिटी बेनिफिट है, मैटरनिटी बेनिफिट के लिए एम्प्लॉय को कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं करना पड़ता है, फीमेल डोंट हैव टू कॉन्ट्रीब्यूट, उनको वो कॉन्ट्रीब्यूट, वो उसकी बेनिफिट ऐसे भी मिलती है। सो दिस इज द सोशल असिस्टेंस, सोशल असिस्टेंस रेफर्स टू द असिस्टेंस रेंडर्ड बाय गवर्नमेंट टू द नीडी पर्सन विदाउट आस्किंग देम टू मेक कॉन्ट्रीब्यूशन टू बी एंटाइटल टू गेट सच असिस्टेंस। मतलब असिस्ट करती है पूरी तरीके से गवर्नमेंट
उसमें एम्प्लॉय का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा। ऐसी स्कीम्स को, सच स्कीम्स आर कॉल्ड एज सोशल असिस्टेंस। सोशल असिस्टेंस आर प्रोवाइडेड विदाउट एनी कंट्रीब्यूशन फ्रॉम वर्कर्स एंड एम्प्लॉयर्स। एग्जाम्पल्स आर वर्कमेंस कंपनसेशन, मेटर्निटी बेनिफिट, ओल्ड एज पेंशन। सो दिस ऑल आर सोशल असिस्टेंस। वी हैव सीन के सोशल असिस्टेंस के लिए एक मीन टेस्ट होता है। मीन्स टेस्ट, मीन्स टेस्ट क्या होता है, इसमें एलिजिबिलिटी चेक की जाती है। देयर हैज बीन द क्वेश्चन रिगार्डिंग द मीन्स टेस्ट। मीन्स टेस्ट क्या है, इट इज द एलिजिबिलिटी टेस्ट जिसमें ये फाइंड आउट किया जाता है विच पीपल आर एलिजिबल फॉर सोशल असिस्टेंस स्कीम। क्लियर? देन देयर इज द सोशल इंश्योरेंस। सोशल इंश्योरेंस का मतलब ऐसी स्कीम्स जहां पे एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का दोनों का कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। सो सच इंश्योरेंस स्कीम्स, कौन सी ऐसी इंश्योरेंस स्कीम्स हैं? सो वी हैव ई प्रोविडेंट फंड, वी हैव ईपीएफ, राइट? प्रोविडेंट फंड के बाद वी हैव ग्रेच्युटी, वी हैव हमारा और ईएसआईसी, जहां पे एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे। दैट पर्टिकुलर स्कीम्स आर नोन एज सोशल इंश्योरेंस। So social insurance refers to the scheme maintaining the fund from contribution made by the employee and employer with or without the subsidy from the government. ठीक है, so government का उसमें interference हो या ना हो, but those schemes include the contribution of employee and the employer. A device to provide benefits to the in the rights of the person for the small earnings. Which combine the contributive efforts to the insurance subsidies and the employer and the government. ठीक है, सारी benefits, सारे insurance schemes, सारे legislation which involves the contribution from the employee and the employer are called as social insurance. Clear everyone the difference between the social assistance and social insurance? Okay. सोशल असिस्टेंस यानी ऐसी स्कीम्स, ऐसे लेजिस्लेशन जहां पे एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, केवल गवर्नमेंट अपने साइड से देती है। सोशल इंश्योरेंस मतलब ऐसी स्कीम्स, ऐसे लेजिस्लेशन जहां पे एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करते हैं। इट्स नॉट रिक्वायर्ड वेदर देयर इज द सब्सिडी फ्रॉम द गवर्नमेंट और नॉट। नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट। Very important, there has been a repetitively question asked from this part, the Unorganized Workers Social Security Act 2008. We all know India is divided into two parts, organized and unorganized sector, right? Organized sector comprises of private, public companies, public organizations, whereas unorganized sector comprises which are not or which are other than this public private. So they are self employed, they are the daily wage earners, they are the home based workers. All these people belong to unorganized sector. Clear? India is being divided into two forms, organized and unorganized sector. Unorganized Workers Social Security Act 2008 is very important from exam point of view. There has been the question, either you are giving the NET or you are giving any EPFO exam or any kind of entrance exam for any kind of PSUs. ठीक है, so what is this act? इस act में क्या होता है? The Social Security Act unorganized workers को cover करती है। हमारे पास में हमारे जो legislations हैं, जितने भी सोशल सिक्योरिटी के लेजिस्लेशन हैं, दे आर बेसिकली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन जो भी हमारे प्राइवेट सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर कंपनीज हैं, फैक्ट्रीज हैं, उनको कॉन्सेंट्रेट कर रहा है। बट हियर द अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर सोशल सिक्योरिटी एक्ट 2008 कवर्स दोज पीपल हु आर सेल्फ एम्प्लॉयड, दोज हु आर डेली वेज अर्नर्स, दोज हु आर वर्किंग फ्रॉम होम। ठीक है, सो द एक्ट इज टू प्रोवाइड द सोशल सिक्योरिटी एंड वेलफेयर टू अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स फॉर अदर मैटर्स कनेक्टेड विद देयर एंड अदर मैटर व्हिच आर रिलेटेड टू अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर। अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स सोशल सिक्योरिटी एक्ट 2008 इज एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एक्ट ऑफ पार्लियामेंट? एक्ट ऑफ पार्लियामेंट का मतलब है द लॉ और द लेजिस्लेशन व्हिच हैज केम इनटू एग्जिस्टेंस बाय एप्लीकेबिलिटी या फिर दोनों राज्यसभा और राज्य
यस स्टूडेंट्स, ये इजी एक्ट है मैम. यस दिस इज द इजीएस्ट, यू कैन से लेजिस्लेशन में सबसे इजी एक्ट और सबसे छोटा एक्ट है द अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर सोशल सिक्योरिटी एक्ट. ठीक है, बट हम लोग स्टूडेंट स्टोर इज सेइंग दिस इज योर फर्स्ट क्लास इवन माय ओके बोथ पार्टीज पास बाय बोथ द हाउसेस. करेक्ट, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट यानी दोनों भी हाउस राज्यसभा से लोकसभा से दोनों जगह से पास होता है, उसे हम सोशल सिक्योरिटी या फिर एक्ट ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं. सो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर सोशल सिक्योरिटी एक्ट 2008 इज एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट ऑफ इंडिया एनएक्टेड टू प्रोवाइड द सोशल सिक्योरिटी एंड वेलफेयर टू अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स. अब अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स में कौन कौन आएगा? होम बेस्ड वर्कर्स, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स, हमारे डेली वेज अर्नर्स, ये सारे आते हैं सोशल सिक्योरिटी, यू कैन से सोशल अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में. द एक्ट प्रोवाइड्स फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ नेशनल सिक्योरिटी बोर्ड. अब इस एक्ट के अंदर नेशनल सिक्योरिटी बोर्ड फॉर्म किया जाता है जो रिकमेंड करता है गवर्नमेंट को कि क्या क्या सोशल सिक्योरिटीज हैं, जो स्कीम्स हैं जो लानी चाहिए. दिस सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स आर रिलेटेड टू डिसेबिलिटी कवर, हेल्थ, मैटरनिटी बेनिफिट, ओल्ड एज प्रोटेक्शन एंड एनी अदर बेनिफिट मे बी डिटरमाइंड गवर्नमेंट बाय द गवर्नमेंट और अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर. क्लियर? तो अनऑर्गेनाइज्ड सोशल सिक्योरिटी एक्ट में 2008 में पास आउट हुआ है, ये पास हुआ है, ये अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को कवर करता है, सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है जो हम लोग ऑर्गेनाइज्ड वर्कर के लिए पढ़ते हैं. दूसरी चीज, इसमें एक वेरी इंपॉर्टेंट नेशनल सोशल सिक्योरिटी बोर्ड का फॉर्मेशन की बात की गई है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर फॉर्मुलेशन ऑफ द स्कीम्स. नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट. इस लॉ के अंदर, ठीक है, इन दिस लॉ अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का डेफिनेशन, सो फ्यू डेफिनेशंस व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू नीड टू लर्न. अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर सेक्शन 2 क्लॉज एल में हम अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर किसे कहेंगे? एन एंटरप्राइज ओन्ड बाय इंडिविजुअल्स और सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स एंड एंगेज्ड इन प्रोडक्शन ऑफ सेल गुड्स और प्रोवाइडिंग सर्विसेज ऑफ एनी काइंड व्हाटसोएवर. कोई भी ऐसा बिजनेस, छोटा बिजनेस जो एक इंडिविजुअल ओन करता है, ठीक है, एक सिंगल इंडिविजुअल उसे ओन करता है, छोटे उस पे है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद का बिजनेस है, उसमें लेस देन 10 एम्प्लॉयज हैं. कितने? लेस देन. कोई भी ऐसा बिजनेस, यू कैन से कोई भी एक शॉप, ग्रोसरी शॉप, जहां पे अगर 10 से कम लोग काम करते हैं, दे बिलोंग टू अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, दे आर अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, दे आर सेल्फ एम्प्लॉयड. सेल्फ एम्प्लॉयड में अगर आपने कोई कोचिंग क्लास स्टार्ट कर रखी है, यू हैव स्टार्टेड सम एजुकेशन सेटअप, और जहां पे आपके पास में 10 से लोग कम काम कर रहे हैं, ये कोई रजिस्टर्ड नहीं है, तो आप उसे अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काउंट करोगे. यस, व्हाट वी डोंट हैव टू लर्न द सेक्शंस ऑफ दिस एक्ट रिधि? यस, नॉट इम्पॉर्टेंट रिधि, नॉट इम्पॉर्टेंट. स्टूडेंट एसएस कॉन्करेंट लिस्ट में है, इसलिए बोथ हाउस आई थिंक मैम. स्टूडेंट कॉर स्टोर, आई डोंट नो योर रियल नेम, ये कॉन्करेंट लिस्ट में है इसलिए ये बोथ हाउसेस की वजह से, ऐसा कुछ नहीं है. जो भी एक्ट हम लेजिस्लेशन में, सी कॉन्करेंट लिस्ट का, देर आर थ्री लिस्ट हमारे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तीन लिस्ट होती है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट. यूनियन लिस्ट का मतलब वो लेजिस्लेशंस, ऐसी लेजिस्लेशन जो यूनियन सेंटर के अंडर में आते हैं, जो सेंटर कंट्रोल करती है. स्टेट लिस्ट में ऐसे लेजिस्लेशन आएंगे जो स्टेट कंट्रोल करेगी. कॉन्करेंट में ऐसे लेजिस्लेशन आएंगे जिसमें दोनों का काम होता है, स्टेट का भी सेंटर का भी. क्लियर? सो कॉन्करेंट लिस्ट डजंट मीन कि दोनों हाउसेस से वो पास हुआ है. इट मीन्स द सेंटर एज वेल एज द स्टेट हैज द रोल टू प्ले इन दैट पर्टिकुलर लेजिस्लेशन. उसके प्रोविजंस को अप्लाई करने के लिए उन्हें वो लेजिस्लेशन का, वो उसमें काम करना होता है. Hence, it is the part of concurrent list. Yes, students, I believe आपने अपना दिमाग लगा दिया. It's fine. It's good that you used your mind. Okay.
सो कोई भी एक छोटा सा बिजनेस, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर जहां 10 से कम लोग काम करते हैं, दैट इज अनऑर्गेनाइज सेक्टर. सेक्शन 2M अनऑर्गेनाइज वर्कर. सो माइंस एक्ट में को आने, इस माइंस एक्ट इट इज इन सेंट्रल में आएगा, राइट. सो अनऑर्गेनाइज वर्कर कौन होंगे, मीन्स अ होम बेस्ड वर्कर, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर और अ वेज वर्कर. In organized sector includes a worker in an organized sector who is not covered by any of the schedule, any of the act under schedule 2. See, call him SS. Okay, students, students store. I don't know why did he kept it as student store. Okay, so unorganized worker, जितने home based लोग हैं, जो self employed लोग हैं, जो daily wage earners हैं, जो unorganized sector में काम करते हैं, उनको सबको हम अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर कहेंगे. लेट्स मूव टू नेक्स्ट. नाउ फ्रेमिंग ऑफ द स्कीम, वेरी इंपॉर्टेंट. सोशल सिक्योरिटी एक्ट में स्कीम्स कौन फ्रेम करता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी करती है, स्टेट गवर्नमेंट भी करती है. बोथ ऑफ देम फ्रेम दी स्कीम्स. द सेंट्रल गवर्नमेंट शैल फॉर्मुलेट एंड नोटिफाई फ्रॉम टाइम टू टाइम सुटेबल वेलफेयर स्कीम्स फॉर अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स ऑन मैटर्स. सो सेंट्रल गवर्नमेंट किन मैटर से रिलेटेड स्कीम्स डिजाइन करेगी, सो इट इज लाइफ एंड डिसेबिलिटी कवर, हेल्थ एंड मैटरनिटी बेनिफिट्स, ओल्ड एज प्रोटेक्शन, एनी अदर बेनिफिट्स. सो दिस आर द एरियाज वेयर सेंट्रल गवर्नमेंट वुड बी फ्रेमिंग दी स्कीम्स. स्टेट गवर्नमेंट वुड बी फ्रेमिंग दी स्कीम्स इन प्रोविडेंट फंड, एम्प्लॉयमेंट इंज्यूरी बेनिफिट्स, हाउसिंग, एडुकेशनल स्कीम फॉर चिल्ड्रेन, skill upgradation of workers, funeral assistance, old age home. So these are the areas where state government would be bringing up or framing these schemes related to unorganized workers. Clear? Okay, let's move to next. Very important. Yes, National Social Security Board. Very important. Question can be asked. There has been a question के National Security, National Social Security Board क्या है. तो हमारे Act में National Social Security Board Central Government constitute करता है. It is called as National Board or it is known as National Social Security Board. What is the work of this National Social Security Board? Advise करना, frame करना schemes, डिफरेंट नंबर ऑफ स्कीम्स लाना, सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड प्रोविजंस बनाना. दिस आर दी ऑल वर्क ऑफ नेशनल सोशल सिक्योरिटी स्कीम. अब नेशनल बोर्ड के अंदर में कितने मेंबर्स होते हैं, सो कौन कौन मेंबर्स होते हैं. सो इट कंसिस्ट ऑफ यूनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट चेयरपर्सन एज एक्स ऑफिशियो. एक्स ऑफिशियो मीन्स ये पोजिशन यूनियन मिनिस्टर की रहेगी फॉर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट एज चेयरपर्सन. द डायरेक्टर जनरल वेलफेयर, लेबर वेलफेयर मेंबर सेक्रेटरी, अगेन ही इज एक्स ऑफिशियो. अदर देन दिस 34 मेंबर्स टू बी नॉमिनेटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, आउट ऑफ विच 7 रिप्रेजेंट अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के वर्कर्स, 7 फ्रॉम एम्प्लॉयर्स, 7 वर्कर से, 7 एम्प्लॉयर से, 7 eminent person from civil society, society से belong करते हैं उन लोगों के 7 representative, 2 representative, 1 from Lok Sabha, 1 from Lok Sabha, 1 from Rajya Sabha, 5 representative central government ministry and department से, और 5 ministry from state government. So ठीक है, so this is the composition. Very important, you need to remember. हमारा national board जो unorganized के अंदर में आता है, ओके, सो यू नीड टू रिमेम्बर इट वेरी केयरफुली. तो इसको बोर्ड क्यों बोलते हैं, लोकसभा घोषित क्यों नहीं कर देते. सो आई वुड टेल द लेजिस्लेशन के पीपल को कि एसएस ने कहा है कि इसे हम लोकसभा या राज्यसभा घोषित कर दे, राइट. ओके, सो इट हैज द मेंबर्स डायरेक्टर जनरल, यूनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर, राइट. 34 मेंबर्स जिसमें 7 लोग एम्प्लॉय के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, 7 एम्प्लॉयर के होंगे, 7 सिविल सोसाइटी से होंगे, 2 एक राज्यसभा, 1 लोकसभा से, 5 सेंट्रल गवर्नमेंट से
और पांच स्टेट गवर्नमेंट से. लेट्स मूव टू नेक्स्ट. ओके नाउ वर्कर्स फैसिलिटेशन सेंटर. अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर एक्ट में वेरी इंपॉर्टेंट वर्कर्स फैसिलिटेशन सेंटर वाला टर्म आता है. ये क्या है वर्कर्स फैसिलिटेशन सेंटर? सो इसे स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करती है या सेट करती है वर्कर्स फैसिलिटेशन सेंटर. क्या काम है इसका? टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना. किसी भी सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड अगर कोई इंफॉर्मेशन आ रही है स्कीम से रिलेटेड, वो इंफॉर्मेशन जनरल पब्लिक को देना. फैसिलिटेटिंग दी फाइलिंग प्रोसेस एंड फॉरवर्डिंग ऑफ एप्लीकेशंस. फैसिलिटेट करना कि एप्लीकेशन कौन भरेगा, कैसे प्रोसेस होगा. वर्कर्स को, अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को असिस्ट करना रजिस्ट्रेशन के लिए. एनरोलमेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन ऑफ अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर, एनरोलमेंट करवाना इन वर्कर्स का. सो दिस इज द वर्क ऑफ वर्कर्स फैसिलिटेशन सेंटर विच इज सेट अप बाय स्टेट गवर्नमेंट. वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर, इट इज सेट अप बाय स्टेट गवर्नमेंट. यस मेरा नाम यस. व्हाई इज इट सो? सो क्वेश्चन नंबर सेक्शन नंबर 10th टॉक्स अबाउट एलिजिबिलिटी. कौन कौन एलिजिबल होंगे सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट के लिए? सो दोज हु हैव कंप्लीटेड 14 ईयर्स ऑफ एज, दोज पर्सन, दोज पीपल, दोज एडल्ट्स और दोज पीपल हु हैव कंप्लीटेड 14 ईयर्स ऑफ एज, वो लोग एलिजिबल हैं. दूसरी चीज, वो सेल्फ डिक्लेरेशन करते हैं कि वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर को बिलोंग करते हैं, यानी वो किसी प्राइवेट कंपनी या पब्लिक कंपनी में काम नहीं करते हैं. ठीक है, तो दे आर एलिजिबल फॉर सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट. एवरी एलिजिबल अनऑर्गेनाइज, अब जो भी एलिजिबल लोग होंगे इस बेनिफिट के लिए, उनको एप्लीकेशन देना होता है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को रजिस्ट्रेशन के लिए, कि भाई हमारा रजिस्ट्रेशन कर दो आप इस सोशल सिक्योरिटी के लिए. जिन लोगों का रजिस्ट्रेशन हो जाता है, दोज हु गेट रजिस्टर्ड, दे आर इश्यूड द आइडेंटिटी कार्ड बाय द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन. आइडेंटिटी कार्ड मिलता है उनको जिसमें उनका यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, UIN आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है स्मार्ट कार्ड इस एक्ट के अंदर. ठीक है, तो कौन बेनिफिट के लिए एलिजिबल है? जिन्होंने 14 साल की उम्र कंप्लीट कर ली है, सेल्फ डिक्लेरेशन कर दिया है हम ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में नहीं है, हम अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स हैं. आपको रजिस्टर करना है तो यू हैव टू मेक द एप्लीकेशन टू डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन. रजिस्ट्रेशन के बाद आपको आई कार्ड मिलेगा जिसमें आपका एक खुद का यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होगा. क्लियर? यस धर्म, टोटल 33 ही हुए लास्ट इसमें, 34 यूनियन मिनिस्टर और इनको काउंट नहीं किया आपने. इट इज 34 धर्म, 34 होने चाहिए. ओके एवरीवन, क्लियर सेक्शन 10 तक? नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट रीसेंट वन. ठीक है, दिस इज द रीसेंट, द कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी 2019. दिस इज द न्यू रिफॉर्म which is being laid down by Government of India with the perspective to consolidate all the social security. जिस तरीके से हमारा codes of wages है, जिसके अंदर हमारे चार legislations cover होते हैं, Payment of Wages Act, Minimum Wages, Bonus और Equal Remuneration. This would be applicable from September. Draft आ चुका है, it is in the notification and it would be applicable from September. In the same way, on the same line, the code on social security आया है, जिसके अंदर there are 9 laws. कितने laws consolidate किए जा रहे हैं? 9. ठीक है, so 9 laws हम लोग देखेंगे कौन कौन से हैं. Is this 1 hour session, Nupur? No, this is the last slide. I'm going to end it. It's not 1 hour. Okay, you know my half an hour sometime get extended. So it got extended, right? Why are we studying old data syllabus should be updated. Ridhi saying why we are studying. So Ridhi, reason is abhi tak code of social security applicable nahi hua hai. ठीक है, इट्स स्टिल नॉट एप्लीकेबल, इसलिए हमको अभी पुराना ही पढ़ना पड़ रहा है. जब ये एक्टिव हो जाएगा, काम में आ जाएगा, आपके सिलेबस में एड ऑन हो जाएगा, तो आप नया भी पढ़ लोगे. हनी के लिए बनाया, हनी पहले कम था जो लॉस पढ़ने को और बन गए. हनी ये सारे
नए लॉज जितने भी हैं इनको बस कंसोलिडेट कर दिया गया है. दे आर नॉट न्यू, सभी एक जैसे ही हैं, बस कंसोलिडेट करके सबको एक साथ ला दिया गया. सो द कोड ऑफ सोशल सिक्योरिटी 2019 वाज इंट्रोड्यूस्ड इन लोकसभा बाय मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर द लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट. किसने कब इंट्रोड्यूस हुआ था ये लोकसभा में? ऑन 11 दिसंबर 2019. हु वॉज द मिनिस्टर? मिस्टर संतोष कुमार गनवार. It replaces 9 laws related to social security, including employee provident fund, maternity benefit, and unorganized worker social security act 2008. The social security bill has introduced several new aspects for welfare of those working in unorganized as well as organized sector of the economy. So, is code ke andar organized log bhi aayenge, the people those who belong to organized sector. And those who belong to unorganized sector, सभी के लिए कंसोलिडेट करके एक कोड बनाया है जो 9 लॉज कवर करता है. दिस लॉज आर दिस लेजिस्लेशन आर एम्प्लॉय कंपनसेशन, द अनऑर्गेनाइज वर्कर सोशल सिक्योरिटी एक्ट, द पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी एक्ट, द एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट, द साइन वर्कर्स वेलफेयर एक्ट, प्रोविडेंट फंड, एम्प्लॉय एक्सचेंज, मेटर्निटी बेनिफिट, बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन वर्कर सेस एक्ट 1996. सो ऑल ऑफ दिस यू नीड टू रिमेम्बर कौन कौन से लॉस कवर होंगे एग्जाम में. करंट अफेयर्स के बेसिस पे इस टॉपिक पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं. क्लियर? दिस इज अंडर द कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी 2019. यस द टाइम आई वॉज इन. ओके, हम लोगों का दिन खराब है, पुराना और नया दोनों पढ़ना पड़ रहा है आप लोग. अच्छा, why you are thinking सभी को नया ही पढ़ना पड़ेगा. डोंट वरी, एग्जाम वुड बी द टाइम जब नया पढ़ना पड़ेगा. अच्छा ईशा, ओके फाइन. नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट. सोशल सिक्योरिटी सिस्टम इन इंडिया. इन इंडिया द मेकिंग ऑफ द क्लाइमेट फॉर इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी इन इंडिया स्टार्टेड इन 10th ऑफ द इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस हेल्ड इन 1927. सो पहली बार सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड इंडिया में सिस्टम कब आया था? सो इट वॉज 10th इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस की जो 1927 में हेल्ड हुई थी. इट हैड द रिकमेंडेशंस विच वेयर अडेप्टेड एज इन सोशल सिक्योरिटी इन द कंट्री. नेक्स्ट एग्जाम वालों को ईजी हो जाएगा. येस, प्रिफेबली इट वुड बी ईजियर फॉर देम बिकॉज हर एक लॉ के लिए उनको अलग अलग डेफिनेशंस नहीं पढ़ने पड़ेंगे. अब 9 लॉज जो आप पढ़ रहे हो उनके लिए सभी के लिए आपको डिफरेंट डेफिनेशंस भी पढ़ने पड़ रही हैं, सेक्शंस याद रखने पड़ रहे हैं. बट जब ये कंसोलिडेट हो गया है, एक इसमें आ गया है, तो सभी के लिए आपको एक ही तरीके के डेफिनेशंस पढ़ने. इंडिया एज अ वेलफेयर स्टेट इज एक्सपेक्टेड टू टेक केयर ऑफ सिटीजन्स फ्रॉम द क्रैडल टू द ग्रेव. उसके बच पैदा होने से लेके मरने तक इंडिया के, हमारे इंडिया एज एन वेलफेयर स्टेट डिफाइन की गई है. तो उसने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है कि जब कोई भी पर्सन इंडिविजुअल जब से वो पैदा होता है स्टिल ही डाइज, वहाँ तक उसकी हमें उसे सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है. इंडिया लेज डाउन द स्टेट शैल विद इन द लिमिट्स ऑफ रिसोर्सेस. और तो हमारे DPSP में इट हैज़ द प्रोविजन्स कि हर स्टेट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ऐसे प्रोविजन्स बनाए जो एम्प्लॉयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बने कि सोशल सिक्योरिटी पब्लिक असिस्टेंस प्रोवाइड कर सके हम सारे एम्प्लॉयज को. पहली बार इंडिया में फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने इंट्रोड्यूस किया था ओल्ड एज असिस्टेंस स्कीम फॉर द फर्स्ट टाइम इन 1957. सो देयर कैन बी क्वेश्चन. इट विल बी रिप्लेसिंग अदर एक्ट्स. डज इट मीन कि वो बाकी एक्ट्स भी एक्ट्स नहीं होंगे सिलेबस में? यस पूजा, दिस कैन बी द चांस. ऐसा हो सकता है, पूरा सिलेबस बदल सकता है आपका. आर्टिकल नंबर 41, यस. आर्टिकल नंबर 38, एसएस, एसएस इज वेरी गुड एसएस. फाइन, सो दिस वाज द क्लास फॉर टुडे. आई बिलीव यू अंडरस्टूड द थिंग्स. संतोष, डिस्पाइट व्हाट यू वांट टू आस्क मी? डिस्पाइट DPSP means, अच्छा DPSP is Directive Policy State Principle. See, Indian Constitution में fundamental rights हैं और DPSP है. DPSP is Directive Principles of State Policies.
मतलब इट इज समथिंग विच इज गिविंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू द स्टेट कि आप अपने स्टेट में, आप पर्टिकुलर जो स्टेट को बिलोंग करते हो वहां पे लेजिस्लेशन लाओ. सो इट इज फ्रॉम द एम्प्लॉयर प्रस्ताव, एम्प्लॉयर के या उस पर्टिकुलर स्टेट के जो भी चीफ मिनिस्टर जो भी होंगे, गवर्नमेंट जो भी होगी उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी देती है. ओके, क्लियर एवरीवन? आई बिलीव आई डोंट नो द फर्स्ट सेशन, हाउ वॉज द टूडेज फर्स्ट सेशन, बट आई ट्राई टू कवर द सोशल सिक्योरिटी इन द शॉर्टेस्ट पीरियड ऑफ टाइम. टुमारो वी वुड बी सीइंग द डिफरेंट स्कीम्स रिलेटेड टू सोशल सिक्योरिटी इन इंडिया. ओके, सो थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग देयर, एंड दोज हु आर न्यू इन द क्लास प्लीज डू फॉलो मी ऑन एन अकेडमी इफ यू फाइंड दिस क्लास टू बी इंटरेस्टिंग. ओके, you can follow me on an academy, you can search me with the name Lakshmi Kushwaha. Okay, so I teach the code 55, you can follow me there. For upcoming courses, August mein jo hamara course aa raha hai 1st August se, it is related to code 55, which is complete 3 months course. Okay, so thank you everyone. Anya, thank you. Sushma, thank you. Pallavi, everyone, thank you so much. Okay, so who were new here? I believe a few of you were new. Santosh was new, SS is new. Okay, fine. So thank you everyone. Anju is new.